अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, द टेकमैन चैनल में आपको खुशामदीद है। और आज हम जिस डिवाइस की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वो है सैमसंग की फ्लैगशिप सीरीज़ का मॉडल A10। अभी पाकिस्तान में ना रिसेंटली सैमसंग ने ए सीरीज़ जो है वो अपनी लॉन्च किया, जिसमें A30, A50 और A10 है। अभी लास्ट जो है ना वीडियो में मैंने A50 की अनबॉक्सिंग की थी और A30 भी उससे मिलता जुलता थोड़ा डिफरेंस है, लेकिन अब क्योंकि A30 और A40 थोड़ी सी कॉस्टली सीरीज़ है, मतलब 40 और 50 की रेंज में, तो A10 जो है सैमसंग ने ये मार्केट में कम्पीट किया है बजट सीरीज़ को, और ये तकरीबन 21,500 की इनवाइस प्राइस में जो है ना अवेलेबल है मार्केट में। लेकिन जहाँ से मैं आपको हमेशा कहता हूँ, अगर आप भावलपुर में हैं और भावलपुर में आप इस सेट को परचेज़ करना चाहते हैं तो मोबाइल कॉर्नर से अच्छी शॉप आपको नहीं मिलेगी, तो वहाँ पे आपको ये अच्छी प्राइस में अवेलेबल होगा। अच्छा, बाकी हम चलते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह की तरफ। तो 21,500 की इनवाइस प्राइस में ये अवेलेबल है यहाँ पे, और ये बजट सीरीज़, और बजट सीरीज़ के अंदर काफ़ी अच्छी जो है ना सैमसंग ने फीचर्स दिए हैं। तो डब्बे पे कुछ इस तरह से मेंशन है कि इसमें इन्फिनिटी वी डिस्प्ले है, 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। इसमें डुअल कैमरा नहीं है, स्लिम डिज़ाइन है, और 4G है, LTE है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, और HD प्लस TFT स्क्रीन है। इसमें सुपर एमोलेड नहीं है। और बाकी हम इसको ज़रा सा सील आउट करके देखते हैं कि बॉक्स के पीछे जो मेंशन है यहाँ से जी कुछ ये MNP की वारंटी में है जी इस वक्त के ऊपर। और ये जी इसके साथ है वारंटी कार्ड, जो कि आजकल ऑनलाइन वारंटी है, वो आप चेक कर सकते हैं। और इस वक्त जो मैंने ये बाई किया, ये किया है मैंने ब्लू कलर में। तो यहाँ से जी इसकी एक सील है, और आज सील इसकी ब्रेक करते हैं छुरी के साथ। ब्रेक हो चुकी है, और ये PTA से अप्रूव्ड सेट है। तो बाकी स्पेसिफिकेशन हम देख रहे थे यहाँ पे, तो 5 मेगापिक्सल के बाद 32 GB इसकी मेमोरी है और 2 GB रैम के साथ है ये, लेकिन इसमें ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। तो यहाँ पे जी इस वक्त ये डब्बे से तकरीबन बाहर आ चुका है। और यहाँ पे जी इसके बाद इसकी डायरेक्ट यहाँ पे ये हमें मिलती है जी एक पाउच, जिसके अंदर तकरीबन कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, और इसके अंदर जो है ना कोई सिलिकॉन पाउच वगैरह नहीं है क्योंकि बजट सीरीज़ है। और इसके अलावा ये कुछ स्टिकर्स हैं, और यहाँ पे है जी हमारे पास ये सेट, और ये है जी बड़ा ज़बरदस्त ब्लू कलर में, और काफ़ी शाइनिंग है, काफ़ी लाइट वेट है। तो अभी इसको 1 मिनट के लिए साइड पर रखते हैं। और बाकी डब्बे में इसका जो चार्जर है वो आई थिंक फास्ट चार्जर तो नहीं होगा, लेकिन ये 1 एम्पेयर रेटिंग के साथ है, 5 वोल्ट का चार्जर है। और इसके अलावा जैसे कि स्टैंडर्ड हेडफोन है सैमसंग के, और इसके अलावा यहाँ पे माइक्रो USB ही होगी, जो C टाइप तो नहीं होगी। बजट सीरीज फ़ोन के अंदर मोस्टली चीज़ें नहीं आती। तो हाँ जी, यहाँ पे माइक्रो USB के केबल भी इसके साथ इंक्लूड है, और बाकी एक सिम इजेक्टर टूल है। तो बाकी 1 मिनट के लिए साइड पर हम फ़ोन की तरफ चलते हैं। तो ये है जी सैमसंग का A10, और इन्फिनिटी वी डिस्प्ले है जैसे कि स्पेसिफिकेशन इसकी हैं, और काफ़ी अच्छा लाइट वेट है। तो इसको ज़रा यहाँ से ओपन करके देखते हैं। यहाँ से जी इस वक्त ओपन हो चुका है, और ये आप देख सकते हैं थी बहुत ज़बरदस्त किस्म का डिस्प्ले है इसका, और काफ़ी लाइट वेट है, और ये ब्लू कलर में है। आप पीछे से शाइनिंग देख सकते हैं। और इसकी जो बॉडी है मटेरियल वो A30, A50 की तरह प्लास्टिक मेड है, और लेकिन काफ़ी शाइनिंग और काफ़ी हल्का है। और आप स्पीकर देख सकते हैं डिफरेंस है। तो अगर इसकी हम जो है आउटर साइड को विज़िट करें, तो इसमें नीचे हमेशा की तरह जो है माइक्रो USB जो है वो पोर्ट है, और एक 3.5 मिलीमीटर की हेडफोन जैक है, और इसी तरह एक स्पीकर ऑडियो है स्पीकर। और इसका जो मेन स्पीकर है वो बैक पे दिया गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये इसका बैक का स्पीकर है, और इसी तरह जो है फ्रंट के ऊपर जो ये है जिसका U शेप डिस्प्ले, इसको ज़रा बूट करके देखते हैं। ये डिस्प्ले, तो यहाँ पे जी इस वक्त जो है हमारा वो फ़ोन वो बूट हो चुका है। और जैसे कि आप देख सकते हैं वॉलपेपर वही सेम A30, A50 वाला, और आई थिंक S10 में भी यही है। तो बाकी आपको जो इसका U1 डिस्प्ले है वो आपको ऐसे ही मिलेगा बड़े आइकन के साथ। तो सबसे पहले हम इसके सॉफ्टवेयर को चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर सॉफ्टवेयर कौन सा अवेलेबल है। और यहाँ पे जी अबाउट फ़ोन में, और इसके बाद सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन, और यहाँ पे जी एंड्रॉयड बिल्कुल पाई है 9.0। और इसके बाद जो इसका इसमें जैसे मैसेजेस आ रहे हैं, और ये 1.1 इसका जो है ना 1U1 वर्जन है, ये वही सेम A30 और A50 वाला है। तो यहाँ पे तो कोई डिफरेंस नहीं है। सॉफ्टवेयर भी हमें, और इसकी कुछ और सेटिंग्स वगैरह चेक कर लेते हो तो इसके अंदर हमें मिलेगा यहाँ पे पावर मोड भी है। और अगर J6 प्लस को इसके साथ कंपैरिजन किया जाए तो J6 प्लस जो है वो काफ़ी हैवी भी है, और इसके अंदर मेरे ख्याल स्मार्ट व्यू भी नहीं है। तो इसके अंदर हमें स्मार्ट व्यू भी मिल जाएगा, और इसके अलावा हमें यहाँ पे नाइट मोड भी मिलता है। आप देख सकते हैं कि ये ज़बरदस्त है, और डॉल्बी एटमॉस का सिस्टम भी है साउंड्स के लिए। और इसके अलावा अगर हम डिस्प्ले में चेक करें तो यहाँ पे जी ऑटो ब्राइटनेस भी है, जो कि ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा आपकी लाइट को, और ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो इसके अलावा अगर हम इसकी रैम और मेमोरी को चेक करना चाहें तो फिर यहाँ हम जाके देख सकते हैं इसको डिवाइस केयर में।
और यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली हमें स्टोरेज मिलेगी, तो यहाँ पे हमें तकरीबन 22 से 23 GB जो है ना स्टोरेज वो हमें मिलेगी 32 GB में से। और रैम देख सकते हैं इसकी कितनी फ्री है, क्योंकि ये 2 GB रैम के साथ है। तो अप्रोक्सीमेटली तकरीबन 1 GB के लगभग जो है ना हमें रैम वो फ्री मिलेगी यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं 705 MB अवेलेबल है, तो 2 GB के साथ है, लेकिन ये ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। तो ओवरऑल आप इसकी देख सकते हैं कि इसकी लुक बड़ी ज़बरदस्त है, और जस्ट स्पीकर बैक पे दिए गए हैं, और फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, काफ़ी लाइट वेट है। और इसके बाद इसके कैमरे को भी चेक कर लेते हैं कि ये 1080 की रिकॉर्डिंग करता है। तो यहाँ पे सेटिंग्स में हम जाएंगे, और यहाँ पे हम देख सकते हैं जी रियर कैमरा बिल्कुल ये फुल जो है 90/20 पे करेगा रिकॉर्डिंग, फुल HD पे। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ A30 और A50 की तरह भी दिया हुआ है। डुअल कैमरा सेटअप तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये जूम कुछ दिखाता है, जैसे इसमें वाइड एंगल वाला सिस्टम है A30-50 में। इसमें वाइड एंगल तो नहीं है, लेकिन ये आई थिंक जूम कर रहा है इसको, आप देख सकते हैं कि प्रेस करने से दूर और ये दूर। तो एक बजट सीरीज़ के अंदर मतलब 20 से 21 हज़ार के अंदर ये सैमसंग की बड़ी ज़बरदस्त डिवाइस है। मेरे ख्याल ये मार्केट में जो दूसरे ब्रांड है इसको काफ़ी कम्पीट करेगा। और ये ब्लू कलर में, इसके अलावा इसमें ब्लैक भी अवेलेबल है, वाइट भी शायद अवेलेबल है। तो आज तक के लिए इतना ही। ये था जी सैमसंग का A10। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो आप इसको लाइक करके ज़रूर शेयर करें। आज तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।